We're starting a new topic that's called mod function or modulus function. It's a very, very, very important topic. Like in IIT JEE, right, 100% you will find at least one to two concepts of this. I'm talking about the IIT JEE exam, right? The real exam will talk at least two questions from this topic, right? Exactly what this modulus function, how we'll go for that, right? That we have to be start with, right? So what is this modulus function first, how it comes to the picture, right? And how to solve this and what would be the basic of this and how to solve the basics of this, no? And then how to solve different type of question, how we have to think geometrically and how we have to think this graphically, right? Also, we have to go with the graphs, right? So this is called modulus function, right? Modulus function, how to start with the modulus function? What is the history of this, right? One mathematician was there, right? Mainly complex number ke liye hum log ye use karte hain. That's called the modulus function, right? But modulus in calculus or as well as hamare कैलकुलेशन के लिए यूज होते हैं, दैट्स नोन एज द मॉडुलस फंक्शन, राइट? आर्गन ने, जॉन जेन रॉबर्ट आर्गन ने फर्स्ट टाइम 1806 में, राइट, ही हैज गिवन दिस वर्ड कि मॉडुलस नाम का कोई लाइक कंसेप्ट होता है एंड हाउ टू गो विद द कंसेप्ट, राइट? ही वाज फ्रॉम फ्रांस, राइट? एंड लेटर ऑन इंग्लिश में फिर इस वर्ड को भी इंक्लूड किया गया 1866 में, राइट? मॉडुलस लिखने का तरीका या मॉडुलस जो हमारे पास फंक्शन होते हैं, दो वर्टिकल बार के साथ में एक्स लिखने को वी कॉल्ड द मॉडुलस फंक्शन. मॉडुलस मीन्स द मैग्नीट्यूड, राइट? मॉडुलस मीन्स द मैग्नीट्यूड, राइट? अब ये मैग्नीट्यूड को कैसे डील करना होता है, इट डिपेंड्स ऑन कि वर्किंग क्या रहती है. तो एक्चुअल में जो मॉडुलस का मतलब होता है वो होता है अंडर रूट ऑफ एक्स स्क्वायर, राइट? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस अंडर रूट ऑफ एक्स स्क्वायर, राइट? कि अगर मेरे कोई भी नंबर एक्स पॉजिटिव या नेगेटिव कुछ भी दिया हो, मैंने उसको स्क्वायर कर दिया तो मेकिंग दिस पॉजिटिव, राइट? इसे मैंने पॉजिटिव बना दिया एंड अंडर रूट क्वांटिटी इज ऑलवेज अ पॉजिटिव क्वांटिटी. याद करो कि फर्स्ट क्लास में आई हैव स्टार्टेड विद अंडर रूट 16. अंडर 16 द वैल्यू इज +4, नॉट +-4. So ultimately you have to get a positive answer from this, right? That's called the modulus, right? That's modulus function. Actually modulus kya hota hai, if you want to study like what is the meaning of modulus, to ye to maine ek algebraically bataya ki what is this modulus, right? Ab is modulus mein agar mere paas hai magnitude absolute value ke liye, right, ki any time if you are writing mod x means in calculation you can say mod 5 और माइनस mod 5, तो राइट साइड या लेफ्ट साइड दोनों में ही यू कैन कैलकुलेट दिस एज मॉडुलस, राइट? सो इन दिस मॉडुलस फंडामेंटल एंड मॉडुलस कंसेप्ट, राइट, व्हाट वी हैव टू डू, इफ आई एम सेइंग कि मॉड x is given as 5. What is the meaning of this mod x is equal to 5? Actually, it's a distance, concept of distance. Concept of distance means x minus 1 whole square ka under root, right? Keval main x axis mein ye distance le raha hoon, so that's the reason it's known as ki x minus 1 whole square under root. If you remember, jo study aapne ki hogi distance formula, to distance formula is nothing but x1 minus x2 the whole square plus y1 minus y2 the whole square is in the under root. This is called the distance t. Hope everyone know this, right? Ye distance formula, I guess, sabhi ne class 10th mein
स्टडी की है, राइट? यस सर. इफ आई एम सेइंग कि लाइक इन वाई एक्सेस, इन वाई एक्सेस इफ वी आर नॉट टेकिंग एनीथिंग, राइट? इन वाई एक्सेस इफ यू आर नॉट टेकिंग एनीथिंग, ओनली इन एक्स एक्सेस वी हैव टू मेक दिस, राइट? देन व्हाट वी हैव टू डू, राइट? हाउ टू कैलकुलेट दिस? तो y एक्सिस को अगर मैंने फिक्स रखा एंड आई एम सेइंग कि y एक्सिस पे हमारे जो भी क्वांटिटी हैं वो मेरे को नहीं लेने हैं, मेरे को सिर्फ और सिर्फ x एक्सिस में जो क्वांटिटी है वो लेने हैं, मीन्स y1 और y2 दोनों मेरे जीरो हैं, सो यही डिस्टेंस जो d है, केवल सिंगल एक्सिस की बात हो रही होगी, ये होगा x1 माइनस x2 का होल स्क्वायर, बिकॉज y एक्सिस नहीं है, मीन्स बोथ द y जीरो, सो आई एम राइटिंग दैट y एज जीरो, right? So this distance d is known as x1 minus x2 whole square is in the under root. So this is x1 minus x2 is in the mod, right? x1 minus x2 is in the mod, right? Just a minute. Drew, want to ask anything? Yes, Drew. Sir, x2 minus x1 the whole square होता है ना? कि x whole square में if you write a minus b whole square or b minus a whole square, both are same number. Okay. Right? Yes. It's x1 minus x2 whole square or x2 minus x1 whole square. So magnitude means the length. Length means it's maybe x2 minus x1 or x1 minus x2 is in the mod. So this is known as the distance in x-axis or either one axis only. Right? केवल मैं one axis में दो distance की बात कर रहा हूं कि ये दोनों के बीच के डिस्टेंस की बात हो रही है, इफ दिस इज x1 एंड दिस इज x2, राइट? ये दोनों डिस्टेंसेस के लिए मैंने कहा कि एक बंदा यहां खड़ा है, राइट? और एक बंदा मेरा यहां है, राइट? दोनों यहां खड़े हैं, राइट? अब ये दोनों का डिस्टेंस एक दूसरे से हमारे पास जितना आ रहा है, दिस इज कॉल्ड x2 माइनस x1 इज इन अ मॉड. ये दोनों के बीच का डिस्टेंस जो गिवन है x2 माइनस x1, राइट? मींस इफ आई एम सेइंग x mod x इज इक्वल टू 5, एग्जैक्टली व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस mod x इज इक्वल टू 5, इन x एक्सिस आई कैन से मीनिंग ऑफ दिस इज x माइनस 0 का होल स्क्वायर अपॉन अंडर रूट बाय 5. सो इन एनी नंबर लाइन सिस्टम, राइट? इन एनी नंबर लाइन सिस्टम वी नो दैट देयर इज सम जीरो, राइट? जीरो पर एक बंदा अपना खड़ा है, राइट? ये यहाँ पर, ये यहाँ मेरा बंदा यहाँ खड़ा है जीरो पर, राइट? एंड एक्स को मूव करना है कि वो इस जीरो से फाइव डिस्टेंस पर आ जाए. सो आई कैन से कि ये एक्स जो है यहां भी हो सकता है, ये एक्स जो है तो यहां भी हो सकता है. ये जहां पर भी अगर एक्स की डिस्टेंस ये जीरो है और ये एक्स है, तो एक्स की डिस्टेंस अगर जीरो से फाइव है, सो आई एम सेइंग कि मे बी इट मे बी इन द राइट साइड, इट मे बी इन द लेफ्ट साइड, क्योंकि हम लोगों ने जो यहाँ पर बात की थी ये दोनों के बीच की डिस्टेंस की बात की थी. ये डिस्टेंस कहीं भी जा सकता है, या तो वो आगे चला जाए या वो पीछे चला जाए, राइट? सिमिलरली आई एम सेइंग कि यहाँ पर अगर वो जीरो पर है, क्योंकि मेरे को क्वेश्चन में गिवन है एक्स माइनस जीरो होल स्क्वायर इज इक्वल टू फाइव, मीन्स x का डिस्टेंस, राइट? जीरो से, तो जीरो से x का डिस्टेंस फाइव होने का मतलब है मे बी ही कुड बी एट द फाइव राइट साइड और मे बी एट द लेफ्ट साइड. लेफ्ट साइड को वी नो दैट वी डिनोट बाय माइनस फाइव और दिस फाइव. डिस्टेंस तो दोनों में सेम ही है, दैट्स फाइव. अब अगर मैं x की काउंटिंग करूं कि वेयर इज दिस x, तो आई नो दैट वन टू थ्री फोर इज इन फाइव, माइनस वन, माइनस टू, माइनस थ्री, माइनस फोर, माइनस फाइव. So value of x will be plus or minus 5. I guess everyone is getting this, right? If mod x is equal to 5 given, the magnitude 5 given, so we have to go for this, right? Lekin agar main yahan par dusri baat kahun ki if mod x is equal to 7 maine kaha, to what is the value of x? So x is equal to plus or minus 7, right? First, if second, if I am saying mod x is equal to 0, means x is equal to 0 only, and third, mod x is equal to minus 2. So
What I'm saying कि mod of x जो हमारे पास given quantity है ये minus 2 हो जाए. So magnitude दो बंदों के बीच का, दो like ये दो लोग जो खड़े हैं यहाँ पर, इन दोनों के बीच की distance जो है minus 2 हो जाए. तो we know that ये कभी negative में हमारे distances होते ही नहीं है. मतलब कभी भी mod x is equal to minus 2 आ रहा है means we are losing the ground. No values of x की कोई भी values नहीं होनी चाहिए, right? ये तीन concept पर ही हम लोगों की working है. जितने बार भी mod आता है, we can work accordingly, right? अब इसी पे मैंने अगर ये कहा होता x minus 1 का mod is equal to 5, right? So you have to solve this as x minus 1 is equal to this or x minus 1 is equal to minus 5. तो x is equal to 6 और x is equal to minus 4. ये algebraically आपने solve किया, but अगर आप चाहते हो तो इसे ऐसे भी सोच सकते थे, right? यहाँ कहीं पर ये बंदा 1 है, right? x minus 1 है, ये एक यहाँ पर मेरे पास खड़ा है 1 पे, and 1 से जो distance देनी है, 1 से एक और बंदा है जो 1 से 5 distance पर, right? अगर 1 से 5 डिस्टेंस पर है तो वो क्या होगा, राइट? इसकी बात करें तो 1 से 5 डिस्टेंस पर अगर मैं जा रहा हूं तो 1 से 5 डिस्टेंस कहां पर होगा, ये 6 पर होगा. 1 से 5 डिस्टेंस पर जा रहा है ये कहां पर होगा, माइनस 4 होगा, राइट? 1 से पीछे 5 जा रहा हूं या 1 से आगे मैं 5 जा रहा हूं, 1 से आगे 5 गया तो आई एम एट 6, 1 से पीछे मैं 5 गया तो आई एम एट 4. So x की वैल्यू जो आपको दिखाई दे रही है वो यू कैन ऑल्सो थिंक फ्रॉम दिस, राइट? दोनों तरीके हैं आपके पास सॉल्व करने के. एक बार जल्दी से कुछ क्वेश्चन आपके लिए. x माइनस 1 इज इन द मॉड इज इक्वल टू 4, x माइनस 6 इज इन द मॉड इज इक्वल टू 2, x माइनस 5 का मॉड इज इक्वल टू 4, x माइनस 7 का मॉड इज इक्वल टू 0, x माइनस 1 x प्लस 1 का मॉड प्लस 2 इज इक्वल टू 0, x माइनस 1 का मॉड प्लस 2 इज इक्वल टू 0. 6 क्वेश्चंस फॉर यू, मैक्सिमम 2 मिनट्स. Very good. सबका एक साथ में लिख दो, not necessary कि एक एक करके write down.
start with first one. X minus 1 is in the mod is equal to 4. Means x minus 1 is equal to 4 or x minus 1 is equal to minus 4. So x is equal to 5 or x is equal to minus 3. Right? X is equal to 5 and x is equal to minus 3. Ye mere paas solution rahe. Right? First case. X is equal to ye do quantity rahi. Second, x minus 6 is equal to 2, x minus 6 is equal to minus 2, x is equal to 8, x is equal to 4, 6 minus 2 is 4. Ye second ka solution mere paas. Right, third, x minus 5 is equal to 4. X minus 5 is equal to minus 4. Positive quantity होगी तो दो quantities में change है. X is equal to 9. X is equal to 5 minus 4. That's 1 only. Right? Fourth. X minus 7 is equal to 0. X is equal to 7 only. Fifth and sixth. No solution. क्यों no solution? You can see that x plus 1 ka mod is equal to minus 2, not possible. And thus, x minus 1 ka mod is equal to minus 2, not possible. Mod something equal to, this is not possible, right? So how many of you got all 6 correct? Please write down. Very good, sir. Vinit, very good. Okay, so I guess the reverse question I have to ask. How many of you are not getting all correct right down there? Anyone not getting all correct? One wrong for Aska. Yes, what is wrong? Okay. Tiana, see, if mod of something is equal to minus of something, right? Mod is a positive quantity and this is a negative quantity. Is it possible to, you can equate the positive quantity with the negative quantity? So no. So we are saying no solution, right? Positive something is equal to something negative is not possible at all. So we can't say like, it's not possible at all. Is it okay? Okay, one more set, right? It's coming to you. Eight questions.
वेरी गुड वेरी गुड। फर्स्ट वन राइट, एक्स माइनस वन इज इक्वल टू सेवन, सो एक्स माइनस वन इज इक्वल टू सेवन, एक्स माइनस वन इज इक्वल टू माइनस सेवन, तो एक्स इज इक्वल टू एट, एक्स इज इक्वल टू माइनस सिक्स राइट। सेकेंड वन, एक्स माइनस थ्री इज इक्वल टू सेवन, एक्स माइनस थ्री इज इक्वल टू माइनस सेवन, एक्स इज इक्वल टू टेन, एक्स इज इक्वल टू माइनस फोर। थर्ड, नो सॉल्यूशन राइट, थ्री एक्स माइनस फोर मॉड इज इक्वल टू ट्वेल्व राइट, सो थ्री एक्स माइनस फोर इज इक्वल टू ट्वेल्व और थ्री एक्स माइनस फोर इज इक्वल टू माइनस ट्वेल्व, x is equal to 16 by 3, x is equal to minus 8 by 3, right? Fifth, right, no solution. 5x minus 1 ka mod is equal to minus 1, no solution. Sixth, again, no solution, right? Mod of x minus 2 is equal to minus 4, right? Seventh, right, 7 and 8 is good one, right? So let's try this 7 and 8 here. Right, ye mere paas hai, ye aur ye mere paas hai. X minus 1 is equal to 0. एंड वाई माइनस टू इज इक्वल टू जीरो, क्योंकि होल स्क्वायर का टर्म एंड मॉड का सम ये दोनों ही पॉजिटिव क्वांटिटी है, एंड दो पॉजिटिव क्वांटिटी का सम जीरो हो नहीं सकता अगर मैं दोनों को ग्रेटर देन जीरो ले रहा हूँ। इफ आई एम सेइंग दिस इज विल बी इक्वेटेड विद जीरो ओनली इफ बोथ आर इक्वल टू जीरो एट द सेम टाइम। Just a minute. I guess we can come with the answer, right? First, this. Second, this one is the answer, right? Come to the third one, no solution. Fourth one, 16 by 3, minus 8 by 3. Fifth, mod of something is equal to negative, not possible. Sixth, again, mod of something not equal to negative 1. Seventh, this is the first quantity, this is the second quantity, right? Mod of this plus square of this is equal to 0. Both may be positive, both equal to 0, right? So if both will be equated with zero, so x is equal to one or y is equal to two. X is equal to one, y is equal to two, right? Similarly, for x minus one ka mod, y minus six ka mod, z minus six to the power four is equal to zero, right? This is possible, x is equal to one, y is equal to six, z is equal to six. Right. It's okay. Right. To modulus and bahut sare iske question. How many of you got all correct? Right. 8 correct. Haripriya, want to ask anything? Yasovardhan, want to ask anything? Yes, please.
सर व्हाट वाज द लास्ट आंसर? For seventh, x is equal to 1, y is equal to 2. For eighth, x is equal to 1, y is equal to 6, z is equal to 6. Mod is always positive quantity, right? This will be equated with 0, right? Then only it will satisfy. That's the reason it's written in that form, right? Next. Right, four questions. Done. Next.
ओके ओके टेक योर टाइम, 2 मिनट और टेक योर टाइम. Very good, very good. So start with first one. See, in the first question, it's given that x minus 1 is in the mod plus x minus 2 is in the mod plus x minus 3 is in the mod is equal to 0. Done, everyone. Let's start. Okay, yeah. So mod of x minus 1, x minus 2, x minus 3 is equal to 0. So this we know that every, like each and every terms we can see there, right? In this sum, we can say, okay, like this must be 0, this is again 0, and this is again 0, right? All the three terms must be zero, right? If all has to go for zero, so it is possible for x is equal to 1, x is equal to 2, x is equal to 3 simultaneously. Ek saath mein hi baar mein x is equal to 1 bhi hone chahiye, 2 bhi and 3 bhi. So x agar 1 hai to 2 nahi hoga, 2 hai to 3 nahi hoga, 3 hai to 1 nahi hoga, and obviously. So in this case, right, we can't say like x would be uniformly given there. So no solution for this case, right? First. Second, obviously x is equal to 1, y is equal to 2, z is equal to 3. Third, x minus 1 is in the mod, minus 1 is in the mod is equal to 1, right? So we can write x minus 1 comma mod minus 1 is equal to either 1, or x minus 1 comma mod minus 1 is equal to minus 1, right? So x minus 1 comma mod is equal to 2, or x minus 1 comma mod is equal to 0.
So from this, x minus 1 is equal to 2, or x minus 1 is equal to minus 2. From this I'm getting, right? And this is only 0. So this is x is equal to 1 only. And from this, x is equal to 3 or minus 1. Right? 3 or minus 1, or x is equal to 1 only. Okay. Right. Fourth, x minus 3 comma mod minus 3 comma mod is equals to 5. So when I'll go with this mod, ye wale mod ko solve karunga, when ye wale mod ko main remove karunga, then I'm getting x minus 3 comma mod minus 3 is equal to either 5, or x minus 3 comma mod minus 3 is equal to minus 5, right? And then x minus 3 comma mod is equal to 2, or x minus 3 comma mod is equal to minus 2, right? Now, so next step, right? We know that for every mod, we can solve by x minus 3 is equal to 2, or x minus 3 is equal to minus 2. But from this, I know that this is positive quantity and this is negative quantity, so no solution for this. So from this, I'm getting x is equal to 5 or x is equal to 1, right? So in this, the solution is 1 comma 5 with curly bracket, I'm saying. In this, the answer was 1 minus 1 and 3 with the curly bracket, and so on. Eight, huh? See this calculation, right? This is 8. So obviously, again, it will come with two answers, right? 8 and minus 8. Plus 8, minus 8, bit change in answer, right? So this will be 11 and minus 5, right? And there no solution again. Right? So how many of you got all correct? Please write down all four. Anyone not getting? Everyone, I guess. You can unmute yourself, Patinav. You can unmute yourself. Raise your hand, please. Yes, tell me, what is the problem in first? Sir, wo x1, x2, x3 ho gaya, fir uske baad wo no solution kaise ho, wo samajh nahi aaya mujhe. So what you are saying, kya value kya honi chahiye, aapko kya lag raha hai isme? कौन सी वाली आपको लग रहा है कि सेटिस्फाई करेगी? कौन सी वाली सेटिस्फाई करेगी? सर सर किसी से भी नहीं करेगी, इसलिए नो सॉल्यूशन बोला. अच्छा ठीक है ना? हाँ सर ठीक है ना. सो एक वेरिएशन होते हैं, तब की बात हम लोग कर रहे हैं मॉडुलस में, राइट? ये वेरिएशन हमारे पास होते हैं कि व्हेन यू हैव टू सॉल्व द क्वेश्चन, एंड ये वेरिएशन को थोड़ा सा और डील करने के पहले, राइट, वी हैव टू बी वेरी श्योर कि किस तरह के क्वेश्चंस होते हैं. तो एक बार फिर से मैं 3 क्वेश्चंस यहाँ दे रहा हूँ. किसी को भी प्रॉब्लम हो तो जस्ट आस्क, अदरवाइज वी हैव टू. Right, 3 questions. Ansuman, could you unmute yourself? Raise your hand, or okay, Ansuman.
यस अंशुमन वॉइस इज नॉट कमिंग यू आर अनम्यूटेड बिट लाउडर मैं बता रहा हूँ ये मॉड है बेटा मॉड होने पर डिग्री हमारे पास नहीं रह जाती इक्वेशन चेंज होते हैं ना वेरी गुड वेरी गुड फास्ट फास्ट गुड फास्ट Right, start with first one. X minus 3 का mod
माइनस वन इज इक्वल टू फोर, एक्स माइनस थ्री का मॉड माइनस वन इज इक्वल टू माइनस फोर, एक्स माइनस थ्री का मॉड इज इक्वल टू फाइव, एक्स माइनस थ्री का मॉड इज इक्वल टू माइनस थ्री. नॉट गेटिंग फ्रॉम देयर, बट एक्स माइनस थ्री इज इक्वल टू फाइव, एक्स माइनस थ्री इज इक्वल टू माइनस फाइव, एक्स इज इक्वल टू एट, एक्स इज इक्वल टू माइनस टू. राइट, नाउ एक्स प्लस वन माइनस सिक्स का मॉड इज इक्वल टू टू. राइट, सो एक्स प्लस वन का मॉड माइनस सिक्स इज इक्वल टू टू, एक्स प्लस वन का मॉड माइनस सिक्स इज इक्वल टू माइनस टू. फ्रॉम दिस एक्स प्लस वन का मॉड इज इक्वल टू एट, एक्स प्लस वन का मॉड इज इक्वल टू फोर. सो एक्स प्लस वन इज इक्वल टू एट, एक्स प्लस वन इज इक्वल टू माइनस एट, एक्स प्लस वन इज इक्वल टू प्लस फोर, एक्स प्लस वन इज इक्वल टू माइनस फोर, एक्स इज इक्वल टू सेवन, एक्स इज इक्वल टू माइनस नाइन, एक्स इज इक्वल टू थ्री, एक्स इज इक्वल टू माइनस फाइव. राइट, सिंपल क्वेश्चन, आई गेस सभी के सही रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं. x प्लस थ्री मॉड माइनस फाइव का मॉड इज इक्वल टू टू, यही था गिवन. राइट, इज इक्वल टू टू. x प्लस थ्री का मॉड इज इक्वल टू फाइव इज इक्वल टू टू, x प्लस थ्री का मॉड माइनस फाइव इज इक्वल टू माइनस टू. एक्स प्लस थ्री का मॉड इज इक्वल टू सेवन, एक्स प्लस थ्री का मॉड इज इक्वल टू थ्री, एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू सेवन और माइनस सेवन, एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू थ्री और माइनस थ्री. फ्रॉम दिस फोर एंड माइनस टेन, फ्रॉम दिस जीरो एंड माइनस सिक्स, ये चार वैल्यूज यहां पर, जिनका गलत हुआ वो सिर्फ लिखोगे, जिनका सही हुआ वो मत लिखना इस बार. किसी का भी कोई भी एक गलत हुआ हो प्लीज राइट इट डाउन. वत्सल, यानी अनम्यूट करो अपने आप को, रेज योर हैंड. वत्सल, how many correct? Vatsal, kya siddhi kya, yani unmute yourself, raise your hand. सर सिली मिस्टेक था, वो होगा, पता चलेगा क्या मिस्टेक था. ये सिली नहीं है, ये तो ब्लंडर हो गए हैं. सिली मिस्टेक तो होता, मैंने पढ़ाई नहीं की, तो ब्लंडर है, कैलकुलेशन नहीं. हाँ यस ठीक है. सिद्धि, सिद्धि ओके ठीक है. ओके सिद्धि, हाउ मेनी यू गॉट राइट, कितने राइट हुए तेरे? वाओ, ऑल थ्री, वेरी गुड. नेक्स्ट, सो दिस इज अबाउट द मॉड के. अगर ऐसे क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, व्हेन यू हैव टू लाइक डायरेक्टली यू हैव टू सॉल्व दिस, लाइक मॉड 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 गिवन है, तब सॉल्व करने के हमारे डिफरेंट वेज होते हैं, डिफरेंट तरीके होते हैं. नाउ सो इफ विल गो फॉर आवर ग्राफ, राइट, मॉडुलस की बात हम लोग कर रहे थे, राइट,
तो इम्पॉर्टेंट ये होता है कि हाउ टू ड्रॉ द फंक्शन, राइट। ये हमेशा पॉजिटिव फंक्शन, एक्स की वैल्यूज पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकती है, बट एंड रिजल्ट जो मेरे पास आने हैं दैट मस्ट बी ऑलवेज पॉजिटिव, राइट। उसे हमेशा पॉजिटिव होना है ना। तो हम लोग क्योंकि अल्जेब्रिकली बात कर रहे हैं तो पहले अल्जेब्रिकली ही बात करें ना। तो इफ आई एम सेइंग कि लाइक ग्राफिकल वी हैव टू सॉल्व एंड इट्स गिवन, मैंने x माइनस थ्री का मॉड दे दिया, राइट। अब यहाँ पर मॉड को x माइनस थ्री का मॉड अगर मैंने दे दिया तो हाउ यू राइट, क्या लिखूँ इसे, क्या मैं इसे x माइनस थ्री लिखूँ या थ्री माइनस एक्स लिखूँ, क्योंकि इसे तो पॉजिटिव होना है हमेशा, लास्ट आंसर तो मेरे पास पॉजिटिव आने चाहिए, बट x मेरे पास अननोन है, राइट। अब अगर x मेरे पास अननोन है तो दिट्स डिफिकल्ट फॉर मी टू वॉट टू राइट दिस, राइट। बट अल्टीमेटली मेरे पास जो आंसर आने चाहिए वो ऑलवेज पॉजिटिव आने चाहिए, राइट। अब ये नंबर पॉजिटिव आने चाहिए, ये नंबर कब पॉजिटिव होगा या ये नंबर कब पॉजिटिव होगा, जस्ट रिवर्स वे में वी आर थिंकिंग। तो x माइनस थ्री पॉजिटिव होगा व्हेन x इज ग्रेटर देन इक्वल टू थ्री, और थ्री माइनस x पॉजिटिव होगा जब x इज लेस देन थ्री। x की वैल्यू अगर लेस देन थ्री है तो ये हमेशा पॉजिटिव होगा, थ्री माइनस x लिखा होगा, एंड x माइनस थ्री विल बी पॉजिटिव व्हेन आई एम राइटिंग x इज ग्रेटर देन थ्री, right, in both way we are getting right the things, right? So if we have to write, if x is unknown and we have to write, so what we have to do, first make the number line system, right? Ye number line bana ke maine ye dekha ki where this quantity at 3 this will be 0, 3k ahead of this, right, and 3k piche, right, yeah, 3 के आगे के लिए दिस x माइनस 3 विल बी ओपन एज x माइनस 3 ओनली, बट 3 के पीछे दिस विल बी ओपन एज 3 माइनस x, यू कैन से, और यू कैन से x माइनस 3 होगा एंड आई हैव टू इंसर्ट अ नेगेटिव साइन बिफोर दिस, राइट। फॉर राइट साइड x माइनस 3 ओनली एंड फॉर लेफ्ट साइड, राइट, x minus 3 with minus sign on. I guess everyone getting this. So if I'm writing functions, right, x minus 4, right, it's in the mod, right, x minus 3 is in the mod, x plus 1 is in the mod, माइनस एक्स प्लस फोर इज इन द मॉड। ये मैंने चार फंक्शन लिख डाले, राइट, फर्स्ट प्लस वन, सेकेंड थर्ड ये चार फंक्शन मैंने लिख डाले। अब ये चार फंक्शन को आपको बताने हैं कि व्हेन आई एम राइटिंग फर्स्ट x ग्रेटर देन इक्वल टू 5 के लिए ये चारों को क्या क्या लिखने हैं, सेकंड x लेस देन टू के लिए ये चारों को क्या क्या लिखने, राइट। बस दो चीज, take your time.
okay, x greater than equal to 5. So this will be 5 minus 4, 5 minus 3, मैं 5 plus 1, 6 पॉजिटिव ही रहेगा, minus 5 plus 1, एक माइनस के साथ माइनस x plus 4 लिखूंगा. Hope you all are getting this. Main यही है यहाँ पर, and इसके अलावे जो भी हमारे राइट केवल मुझे ये देखना है वो वैल्यू रखने पर व्हाट यू आर गेटिंग राइट. आपको पॉजिटिव मिल रहा है नेगेटिव मिल रहा है सिर्फ यही मेरे को देखना है राइट. यस प्लीज सर कैन यू एक्सप्लेन फोर्थ ऑप्शन. व्हाट इज प्रॉब्लम इन दिस व्हाट प्रॉब्लम यू आर गेटिंग सर आई डिड नॉट अंडरस्टूड. See, if you are putting any value greater than 5, so minus x plus 4 is positive or negative? Sorry, sir? Minus 4 plus x is positive or negative? If you are putting any value greater than or equal to 5, so negative. Negative. But the mod makes this positive. It has to be positive, right? So if a number is coming as negative, what you will do to make this positive? We will add minus sign. You will multiply with a minus sign. Yes, so sir. That we are doing there. Okay, sir. For x less than 2, this is tricky one. Dhyan dena. X less than 2, right? For this, x less than 2. So this will be what? 2 minus 4. So I have to write x minus 4 with minus sign or 4 minus x. Main ye bhi likh sakta tha. This x minus 3 less than 2, any value less than 2 will be again minus of x minus 3. But for this one, x plus 1, right? For x plus 1 is in the mod, x less than 2, right? So we know that this will be 0 at minus 1. And here we are saying ki x is less than 2. राइट ये पूरे में मेरे को देखना है बट द नेचर ऑफ दिस एक्स प्लस वन इज नॉट सेम व्हेन वी आर गोइंग लेस देन टू. सो व्हाट वी आर सेइंग इन बिटवीन दिस माइनस वन टू इन बिटवीन माइनस वन टू दिस टू इफ वी आर इन बिटवीन माइनस वन टू टू इफ यू आर पुटिंग एनी वैल्यू बिटवीन माइनस वन टू टू वी डोंट हैव एनी प्रॉब्लम. दिस एक्स प्लस वन इज अ पॉजिटिव क्वांटिटी बट इफ वी आर पुटिंग एनी वैल्यू लेस देन माइनस वन राइट वी आर पुटिंग एनी वैल्यू लेस देन माइनस वन इससे नीचे की कोई भी वैल्यूज मैं पुट कर रहा हूँ सो दिस इज माइनस ऑफ एक्स प्लस वन राइट माइनस ऑफ एक्स प्लस वन. Is it okay? Is it okay? Yes, sir. Right? But for the last one, this was x minus minus x minus 4. If you put less than 2 value, this is minus 2. Right? For any value, the fourth one. Right? Any value you are putting there, so this is minus 2 plus 4. So this is no problem. This is 4 minus x on. So we have to be very alert. Keep what you have to put. How many of you got all correct? Please write down. This is very important. Before going there, this is very important. So please go ahead. See. This was. Okay. If anyone getting anything wrong or something, no? See. So first question on this, x minus 1 is in the mod plus x minus 3 is in the mod, right? Write down this as first, when x greater than or equal to 5, what would be the function? Second, when x lies between 1 to 2, right? Third, when x less than 0, fourth, when x lies between 2 to
3. Fifth, when x lies between root 8 to 10. Right? 5 questions. What would be the function? Very good, very good. Very good. Just you have to check what we can write. When
x is greater than equals to 5, so x is greater than 1 and greater than 3 also. So we'll write x minus 1 plus x minus 3, 2x minus 4. Right? So second question, when we are saying x is lying between 1 to 2, so x for first case, x is greater than 1, so it will be x minus 1 only. But the second case, we should write this as 3 minus x, because between 1 to 2, any number, 3 minus 1 to 2 number will be right positive. Third case, x less than 0, 1 minus x, 3 minus x, this will be 4 minus 2x. Fourth question, right, x lies between 2 to 3. And again, x minus 1 plus 3 minus x will be 2 only here also. Right, but the fifth case, right, when x lies between root 8, means 2 root 2, right, 2 root 2 is less than 3 or not, obviously, when x lies between 2 root 2 to 3, then this will be x minus 1 plus 3 minus x. But second case, when we are saying this x is greater than 3 and like going up to 10, right, this will be x minus 1 plus x minus 3, that's 2x minus. So if it is not given in one interval, right, not given in one interval, we have to write down in two parts, right, A and B. I hope everyone is getting the right answer, all correct, right? Please write down. Manas, very good, beta. Dharmil, very good. Aditya, very good. Subham, Aska, Ayush, Yani, very good. Jibil, very good. Itans, very good. All correct, very good. Pritesh, very good. Arnav, great. Asmi, you want to ask? Patinov, very good. Yes? Yes, sir. The B part. Mm-hmm. Mm-hmm. Otherwise, all the answers are right. What is the problem in B part? Sir, I did not understand. What you want to say, the function would be same, x minus 1 plus 3 minus x, or it has to change in both sides? Okay, so, sir, I got it. There was a misunderstanding. Haan, sir, samjha. Okay, now, so now we are ready for our, I guess, questions, right? So the first thing, what I'm giving you the question, x minus 3 is in the mod plus x minus 6 is in the mod is equal to 10, right? Second, x minus 1 is in the mod minus x minus 5 is in the mod is equal to 2. Right, ये दो क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, right? Take your time, फिर मैं डिस्कस करता हूँ. दोनों क्वेश्चन ट्रिकी वन है, बहुत अधिक मैंने अभी इसके फंडामेंटल नहीं करते हुए भी दिया हूँ. मैं चाहता हूँ थोड़ा आप एक्सप्लोर करो, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूँ हाउ टू गो फॉर दिस, राइट? आई वॉन्ट टू सी कितने लोग अटेम्प्ट अच्छे से कर पाते हैं. डू इट फास्ट.
Very good, very good. Okay, let's start. मैं start करूं? Okay, take your time. First one, see, x minus 3 is in the mod plus x minus 6 is in the mod is equal to 10, right? Dhyan se dekhna. First, so this will change its sign around 3, right? 3 ke aage this will be x minus 3, 3 se pehle ke liye this will be 3 minus x, and this will change around 6 ke aage. So in the number line system, we can say, right, this is changing the sign at 3 and 6. So first case mein leta hoon when I'm going ahead of 6. Ye bahut zaruri hai ki you have to write it down ki kahan ke liye solve karna, right? X greater than 6, right? If x is greater than 6 means we are here, right? Yahan par theek. Ab yahan par मैं हूं तो मैं देख रहा हूं कि ओके व्हाट वी कैन राइट दिस एज x माइनस 3 प्लस x माइनस 6 इज इक्वल टू 10, 2x इज इक्वल टू 19, x इज इक्वल टू 19/2, राइट? x इज इक्वल टू 19/2. सो वी हैव टू सी कि ये 19/2 क्या 6 से बड़ी क्वांटिटी है, क्या ये इसी तरफ है? तो है. तो ये कहां पर खड़ा है? तो 19/2 पर खड़ा है. फर्स्ट आंसर, राइट? Second, when he is between 3 and 6, right? He is between 3 and 6. ये इसके बीच में खड़ा,
3 एंड 6 के बीच में. सो केस 2 व्हेन x इज लाइंग बिटवीन 3 एंड 6 राइट. इस समय क्या हो रहा है ये देखते हैं. सो दिस विल बी x माइनस 3 प्लस 6 माइनस x इज इक्वल्स टू 10 राइट. x कैंसिल आउट, 3 इज इक्वल टू 10 नॉट पॉसिबल राइट. 3 इज इक्वल टू 10 नॉट पॉसिबल. सो वी कांट टेक एनी वैल्यू ऑफ दिस राइट. थर्ड, व्हेन x इज लेस देन 3 राइट, x इज लेस देन 3 राइट. सो दिस विल बी 3 माइनस x प्लस 6 माइनस x इज इक्वल टू 10. सो 2x इज इक्वल्स टू माइनस 1, x इज इक्वल टू माइनस हाफ राइट. सो x इज माइनस हाफ, तो क्या मैं 3 के आगे जब यहां खड़ा था राइट, तो क्या माइनस हाफ, हाँ 3 के पीछे तो ही माइनस हाफ होगा. सो ये वाले के लिए एंड दोनों के लिए मेरे आंसर हो रहे हैं, तो दिस इज माइनस half, so he is saying okay, I'll take the value minus half, and he's saying I'm 19/2. So dono values satisfy karne ko hai, so I can say mere paas do values aayi, minus half and 19/2. Okay, okay everyone. So main ek bar answer dekh lu jitne logo ne diya tha. First ke answer mein Pratinav, unmute yourself. Why no solution? Sir, गलती हो गई थी सर, अभी समझ में आ गया मुझे. क्या गलती हुई थी? सर, मैंने वो पहले जैसा कर दिया था, जैसे आप एक बार क्वेश्चन ऊपर स्क्रॉल करोगे. सर हाँ, तो सर मैंने x माइनस 3 इज इक्वल टू 10 तो x 13 फिर x 16 वैसा कर दिया था. क्या क्या नहीं समझा मैं, फिर से बोले. अलग अलग ले लिया था, जैसे x माइनस 3 इज इक्वल टू 10 फिर x माइनस 6 इज इक्वल टू 10 वैसा करके कर दिया था. ऐसा कहाँ गिवन है, दो नंबर प्लस होके 10 हो रहे हैं तो दोनों अलग अलग 10 क्यों होंगे. हाँ सर, वही गलती कर दी थी सर. गलती नहीं, ये तो मतलब कंसेप्चुअली यू आर गोइंग रॉन्ग ना. क्लास 6-7 में पढ़ा हुआ चीज है ये, तो ऐसे कैसे बोल सकता है. ए प्लस बी 10 है तो ए भी 10 होगा, बी भी 10 होगा. हाँ केयरफुल, ऐसी गलती नहीं. हाँ सर. ओके, देन द सेकंड वन, राइट, x माइनस 1 राइट, तो दिस विल चेंज साइन एट 1 एंड दिस विल बी एट 5. रिलैक्स होके, बड़े आराम का क्वेश्चन ना. सो दिस राइट, दिस इज 1 एंड दिस इज 5 राइट. फर्स्ट केस व्हेन वी आर गोइंग अहेड ऑफ 5, 5 के आगे मैं जा रहा हूं. व्हेन वी आर गोइंग अहेड ऑफ 5, सो दिस विल बी x माइनस 1 केस फर्स्ट, माइनस ऑफ x माइनस 5 इज इक्वल्स टू 2. सो व्हाट वी कैन सॉल्व बाय x माइनस 1, माइनस x प्लस 5 इज इक्वल टू 2, x x कैंसिल आउट, 4 इज इक्वल टू 2, नो सॉल्यूशन राइट. केस 2, when x is lying between 1 to 5, to 4 is equal to 2, to no solution. But ये ख्याल रखना कि अगर 2 is equal to 2 आ जाता, मान लो अगर 2 is equal to 2 आ जाता, means each and every values are right, must be the solution in that period, right? Means between 5 to infinity, each and every value must satisfy. That's the reason it's coming as 2 is equal to 2. But यहाँ के केस में मेरे को 4 is equal to 2 आने का मतलब है
ये नंबर कभी इक्वल हो ही नहीं सकते, तो वी आर नॉट इक्वेटिंग द नंबर्स, राइट. सेकंड, 1 to 5 x lies between 1 to 5, right? 1 to 5, so this will be x minus 1 minus of x minus 5, one more minus sign, so this is x minus 5 is equal to 2, right? 2x minus 6 is equal to 2, 2x is equal to 8, x is equal to 4. So we have to see ki x is equal to 4. Bande ko yahan khada kar leta hu x is equal to 4 ko. x is equal to 4 यहाँ जो खड़ा हो गया बंदा, उसे देखना है क्या वो 1 से 5 के बीच में हमने लिया था वहीं पर है. हाँ, वहीं पर है. So this must be the solution. ये मेरा solution है. Right? Very good. Next. Third case. Right? Third case. When x is less than 1. राइट. एक्स लेस देन वन की अगर मैं बात कर रहा हूं तो दिस विल बी माइनस ऑफ एक्स माइनस वन प्लस ऑफ दूसरा क्वांटिटी मेरे पास आ गया एक्स माइनस फाइव. राइट, माइनस था तो माइनस माइनस प्लस हो गए इज इक्वल टू टू. दिस इज माइनस एक्स प्लस वन प्लस एक्स माइनस फाइव. एक्स एक्स कैंसल आउट. दिस इज टू माइनस फोर इज इक्वल टू टू. अगेन नॉट पॉसिबल. सो ओनली द वैल्यू x is equal to 4 is coming on this part, and first problem जो मेरे पास आया था वो मेरे पास solution था, something like this. Dharmil, yes Dharmil. Because both sides are positive, we can square it. No? The voice is not clear. Come again. Sir, because the both side, I mean, the RHS is positive in both the questions, we can square it now to solve. In which part? First one or second one? Sir, both of them. The second is, we can't say this is positive now because it's given x minus 1 is in the mod, minus x minus 5 is in the mod. Sir, so the RHS. RHS is positive, but left hand side must be positive. Now both will be positive, then only you can square. Na? Yes, sir. So I. Acha. So we sir, because RHS is positive, I squared it. No. Wrong. And if you are squaring this now, again you are not getting the answer. Right? Again, you have to square once again, second time. The 4-degree equation solving is very, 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 very difficult. Sir, no, 2-degree mein ho jata. होगा ना, दो प्रोडक्ट भी आएंगे उसके अंदर भी तो मॉड है, वो मॉड कैसे हटा दिया उन दोनों के बीच में. ओके सर, गॉट. थर्ड, केयरफुल ना. एक्स माइनस वन, हाँ सॉरी, हाउ मेनी यू आर गेटिंग करेक्ट. अभी ये पूछना ठीक नहीं रहेगा. राइट, मेरे ख्याल से एक्स माइनस सिक्स इज इन द मॉड इज इक्वल टू 10. Fourth, x minus 2 is in the mod plus x minus 10 is in the mod is equal to 12. Right? Solve.
Very good. Very good, Ayush, very good, Asmi, very good, Ritesh is very good. Last two minutes, bit fast. Let's start. First one. देखना थोड़े से मैं इसको और अलग से भी बता सकता हूँ, ध्यान देना. थर्ड क्वेश्चन, फर्स्ट मेथड जो हमने किया था उसी पर रहता हूँ स्टिल. वन एंड सिक्स, वन के आगे की क्वांटिटी, राइट, वन के आगे के लिए व्हाट आई एम गेटिंग, x माइनस वन, x माइनस सिक्स, टू एक्स माइनस सेवन इज इक्वल टू टेन, x इज इक्वल टू सेवनटीन बाई टू. सो सेवनटीन बाई टू इज अ क्वांटिटी जो भी मेरे पास है, राइट, सेवनटीन बाई टू. सेकेंड, राइट, व्हेन x लाइज बिटवीन वन टू सिक्स, right, 1 to 6, right, this will be x minus 1 plus 6 minus x is equal to 10, xx cancel out, 5 is equal to 10, not possible, right. Third, x is less than 1, x less than 1, right, so this will be minus x plus 1, 6 minus x is equal to 10, 7, minus 2x plus 7 is equal to 10, or 2x is equals to minus 3, x is equal to minus 3 by 2,
obviously minus 3 by 2 is here only, right? Ye bhi yahan par hai. So minus 3 by 2, ek answer ye aa raha hai mere paas, aur ek answer 17 by 2 aa raha hai mere paas. I guess it's not visible. Will be. I guess you can see the solution. Minus 3 by 2 and 17 by 2. Right? The first one. Second is x minus 2, x minus 10. Right? ध्यान देना, एक क्वेश्चन में थोड़ा अलग करके दिखाता हूँ. आई गेस इतना मैच्योरिटी हम लोग में आ गया है कि हम थोड़ा सा अलग कंसेप्ट को भी थोड़ा सॉल्व कर सकते हैं. राइट, टू एंड टेन. राइट, टू और टेन के लिए मेरे को वर्किंग करनी है. व्हाट आई एम सेइंग कि मैं यहाँ कहीं खड़ा हो गया, ध्यान से एवरीवन. राइट, यहाँ कहीं खड़ा होगा. ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करने का क्या वे हो सकता है? ये यहाँ खड़ा हो गया, मैंने कहा कि यहाँ से इसका लेंथ, राइट, ये एक लेंथ मैं ज़ूम कर लेता हूँ. राइट, ये लेंथ 10 से है इसकी. राइट, सो एल ना, लेंथ मैंने एल दे दिया. एंड ही इज एक्स, यही बंदा है जिसका नाम एक्स है. तो एक्स माइनस 10 की वैल्यू हो जाएगी एल इफ ही इज हियर ओनली. राइट, और एक्स माइनस 2 की वैल्यू हो जाएगी, राइट, एक्स माइनस 2 एक्स से वैल्यू हो जाएगी एल प्लस 8 इज इक्वल टू 12. 2L इज इक्वल्स टू, राइट, 4L इज इक्वल टू 2. मतलब ये लेंथ यहाँ से, जो ये लेंथ है यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ आ रही है मेरे पास, वो आ रही है 2. राइट, 10 से आगे गया है वो 2, तो ये x जो खड़ा है वो 12 पर खड़ा है. फर्स्ट आंसर मेरे पास आया 12. राइट, ध्यान दो. सेकंड आंसर विदाउट सॉल्विंग बता रहा हूँ मैं, कोई सॉल्विंग की जरूरत मेरे को नहीं है. राइट, ये यहाँ बंदा खड़ा है. राइट, अगर यहाँ खड़ा है इसका मतलब क्या हुआ कि ये 2 से डिस्टेंस, ये अगर यहाँ पर x है, ये डिस्टेंस इसकी 10 से है. राइट, तो हिज डिस्टेंस इज, लेट l1 यहाँ पर है, ये डिस्टेंस l2. राइट, तो x की डिस्टेंस 2 से l1 है, x की डिस्टेंस 10 से l2 है, तो टोटल डिस्टेंस जो मेरे पास आ रही है ये है l1 प्लस l2, और साफ दिखाई दे रहा है वो हुआ 8. और 8 इज अ क्वांटिटी दैट्स लेस देन 12. मतलब यहाँ इसके बीच में जब तक ये खड़ा रहेगा इसे कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा. राइट, इसे कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिलेगा. राइट, फिर ये यहाँ आ गया. राइट, अब यहाँ जब आया, व्हाट इज सेइंग कि ओके, मैं अज्यूम कर लेता हूँ फिर से मेरा लेंथ एल है. अगर ये एल लेंथ 2 से है तो दिस इज एल, और यहाँ से ये जो लेंथ होगी वो 8 प्लस एल होगी. मतलब जो 2 मेरे पास आया था राइट साइड से, लेफ्ट साइड से, यहाँ से भी ये 2 डिस्टेंस पर पीछे खड़ा है, और 2 से 2 डिस्टेंस का मतलब है ये 0 पर खड़ा है. मेरे पास दो आंसर आया, एक आंसर मेरे पास 0 आ रहा है और एक आंसर मेरे पास राइट यहाँ 12. विदाउट सॉल्विंग यू कैन सॉल्व दिस. राइट, मैथमेटिक्स से अधिक हमने केवल और केवल लॉजिक लगा लिया पूरे क्वेश्चन पे. यस प्रतिनव सर, आपने अभी कुछ बोला था ना कि अगर दोनों वैल्यू सेम आ जाए, जैसे अगर 12, 10 के आगे अगर 12 इज इक्वल टू 12 आ जाए, मतलब ऐसे एग्जांपल में, तो क्या कंडीशन होती है फिर उसकी?
ऑल वैल्यूज जहां भी सेटिस्फाई कर रहा है पूरी वैल्यूज होगी, जितने भी वैल्यूज है सब सेटिस्फाई करेंगे। अच्छा सर, थैंक यू। यशवर्धन? यस सर, कैन यू एक्सप्लेन वंस अगेन? हां जा रही बेटा। हेलो यशवर्धन, आर यू देयर? सर मुझे वो लेस देन टू वाला पार्ट समझ में नहीं आया। चलो ना साथ में करते हैं। सी ये जो बंदा है, ये जो लड़का है, इसे मैंने यहाँ खड़ा किया हुआ है, ठीक है? ये यहाँ पर खड़ा है ना, यहाँ अगर ये खड़ा है तो व्हाट आई एम सेइंग कि मेरे पास फर्स्ट लेंथ जो आ रही है यहाँ से यहाँ की लेंथ जो होगी उसको मैंने नाम दिया एल एन, ठीक है? ऑलरेडी यहाँ से यहाँ तक की लेंथ तो फिक्स है, वो है 8 है, राइट? तो ये एल लेंथ है, राइट? यहाँ से यहाँ तक ये एल लेंथ है और यहाँ से यहाँ तक 8 लेंथ है। तो फर्स्ट केस में व्हाट आई एम सेइंग कि मेरे को जो चाहिए फर्स्ट केस में, अगर 2 से डिस्टेंस चाहिए यहाँ के लिए, तो ये तो एल ही लेंथ होगा, अगर ये वाले, ये इसके लिए बात हो रही है अभी ना। और जब इसकी 10 से डिस्टेंस मैं बोलूंगा तो वो होगा एल प्लस 8 होगा, राइट? जो पहले हुआ था वही रहेगा ना, इजिकल टू 12। तो एल की वैल्यू फिर से वही आ गई मेरे पास 2। लेकिन ये 2 का मतलब क्या है? 2 का मतलब है ये 2 से 2 डिस्टेंस पीछे खड़ा है, जो एल की लेंथ है वो 2। ये एल की लेंथ 2 है, मतलब 2 से वो 2 डिस्टेंस पीछे खड़ा है। तो 2 से 2 डिस्टेंस, राइट? व्हाट इज दिस 2 डिस्टेंस फ्रॉम 2? 0। ध्रुव, इज इट ओके? Understand this? Nikta, okay, Dhru, okay. और किसी के डाउट? एक क्वेश्चन करते हैं ना, ये आप लोग करना ना। एंड इस तरह के बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं जो बड़े आराम से क्वेश्चन को आपको सॉल्व कर सकते हैं, जिसमें बहुत सारे कंसेप्ट की जरूरत नहीं होती है, राइट? ठीक है, टेक योर टाइम, फिर मैं करता हूँ। x minus 1 is in the mod plus x minus 5 is in the mod is equals to 10. मानस, चेक करना ध्यान से, बहुत हड़बड़ में आंसर नहीं। यू हैव टू टेक द डिस्टेंस, डिस्टेंस के बाद नंबर के लिए यू हैव टू टेक केयर, राइट? कैसे हो रहे हैं? सी मैंने ये रख दिया नंबर लाइन, राइट? दिस नंबर लाइन हियर इज 1, दिस इज 5, राइट? फर्स्ट मेरे पास जो इंटरवल है ये इंटरवल है जिसकी बात हम लोग कर रहे हैं, राइट? इस इंटरवल में राइट यहां पर ये बंदा खड़ा है, इसने बोला कि
कि मेरी डिस्टेंस जो है यहाँ से वो एल राइट, फाइव से ये डिस्टेंस एल हो गई राइट, ये खुद की वन से फाइव की डिस्टेंस जो फोर है, ये वन से डिस्टेंस एल प्लस फोर हो गई इज इक्वल टू टेन, टू एल इज इक्वल टू सिक्स, एल इज इक्वल टू थ्री राइट। तो ऑब्वियसली बात है बीच में खड़ा होगा तो वो तो फोर है, वो टेन गिवन है, कभी हो ही नहीं सकता राइट, बात हो ही चुकी है। तो ये थ्री डिस्टेंस यहाँ से है, मतलब ये जो एक्स था वो खड़ा है एट पर, सेम चीज आनी चाहिए मेरे को, जो पूरी की पूरी यही फंडे आने चाहिए मेरे को यहाँ के राइट। जब यहाँ खड़ा होगा तो भी एट डिस्टेंस मेरे पास थ्री डिस्टेंस होगा, एंड थ्री वन से थ्री डिस्टेंस का मतलब है जब इस तरफ ये खड़ा है उस समय वन से थ्री डिस्टेंस का मतलब होता है एक्स की वैल्यू है माइनस टू राइट। तो एक्स इज इक्वल टू माइनस टू एंड एट। तो कई क्वेश्चन होते हैं छोटे अच्छे क्वेश्चन होते हैं, वहां पर आप वर्किंग कर सकते हो और बड़ी अच्छी वर्किंग हो जाती है राइट, जरूरत नहीं पड़ती बहुत सारी कहानी की। तो यस प्रतिनव सर, अभी हम ये डिस्टेंस वाला मेथड कर रहे हैं, उसके पहले हम वो मेथड करते हैं ना केस लेने का, मतलब ग्रेटर देन 5 ग्रेटर देन 1, तो सर कौन सा मेथड ज्यादा अच्छा है तो आप बताओ। सर मेरे को तो पहले वाला अच्छा लगता था, तो पहले वाले से करो। ठीक है सर राइट। अब मैंने यहाँ पर क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज कर दिया, मैंने कर दिया x माइनस वन का मॉड, x माइनस थ्री का मॉड, x माइनस फाइव का मॉड इज इक्वल्स टू 15 राइट। थोड़ा सा केसेस बढ़ा दिया है ना, तो टेक योर टाइम, उसके बाद मैं डिस्कस करता आई गेस सबसे अच्छा रहेगा। मैं इसके लिए 4 मिनट आप लोगों को दे रहा हूँ राइट, योर टाइम स्टार्ट नाउ। थोड़ा फास्ट करेंगे इस बार, डू इट फास्ट।
done. This time you have to take four cases and solve accordingly. Asmi, very good. Manas, not bad. Hari Priya, Snipta. आप लोग साथ में ये भी लिखते जाओ, फर्स्ट और सेकंड मेथड कौन सा मेथड किया. वेरी गुड, वेरी गुड. Very good. दोनों मेथड अच्छे हैं, कोई भी कर सकते हो. Very good. उदय, very good. What is your answer, Uday? Answer नहीं लिखा तूने? लिख दिया? Very good. Okay, okay. तो आप लोगों ने सभी ने first से किया, तो मैं second से करता हूँ. क्या? आप देखते हैं. ये number line मैंने बना दी. Right. Three numbers are given, 1, 3, and 5. Right. Now, ये मैंने इस बंदे को आगे खड़ा कर दिया यहाँ पर कहीं. राइट, ये यहाँ खड़ा होगा 5 के आगे. ये इसका लेंथ है L, ये लेंथ है L, ये है ये लेंथ है L, ये लेंथ है 2, ये लेंथ है, तो ये है L प्लस 2, ये लेंथ है 4 प्लस L is equal to 50. 6 चला गया तो 3L is equal to, right, 9, और L is equal to 3. So ये बंदा जो खड़ा है X is equal to 8 पे खड़ा है, right? एक सॉल्यूशन मेरे को आ गया, right? मैं इस तरफ भी अगर ये सेम का सेम काम करूं अगर, right, not necessarily कि हमेशा सेम होगा ना, ये याद रखना आपको निकालना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि हमेशा सेम होगा. राइट, अगर ये यहाँ खड़ा हुआ है, सो नाउ दिस इज एल, अगर ये लेंथ अब मेरे पास एल है, राइट, ये एल प्लस टू है, एल एल प्लस टू, एल प्लस फोर इज इक्वल टू 15, तो 3L इज इक्वल टू 9, एल इज इक्वल टू 3. राइट, एल की वैल्यू 3 है मेरे पास, 1 के पीछे 3 इज माइनस 2. राइट, ये दो आंसर तो मेरे को साफ साफ मिल गए. राइट, ये दो आंसर्स. राइट, नाउ द नेक्स्ट थिंग, व्हेन वी आर सेइंग कि मैंने बंदे को यहाँ खड़ा रखा, राइट, पिंगू मेरा यहाँ खड़ा है, ठीक है. अब यहाँ अगर खड़ा है तो यहाँ से यहाँ तक की लेंथ इसकी जो होगी वो होगी ऑलवेज 2. राइट, तो ये लेंथ तो 2 हो गई, इससे डिस्टेंस और इससे डिस्टेंस, राइट, 1 से एंड 3 से जो डिस्टेंस है वो तो 2 हो गई, और ये डिस्टेंस 2 प्लस समथिंग होगी. राइट, ये डिस्टेंस टोटल मेरे पास जो आई वो 4 प्लस सम डिस्टेंस आई L1. राइट, 4 प्लस L1, और L1 कितना हो सकता है, इसके बीच में मूव कर सकता है, जो कि मैक्सिमम 2 हो सकता है, जो कि 15 कभी पहुंच भी नहीं सकता. मतलब यहां से कोई सॉल्यूशन मेरे को मिलना नहीं है, मतलब मेरे जो दो सॉल्यूशन आए थे यही दो सॉल्यूशन है, 8 एंड माइनस 2. राइट,
कितने लोग आंसर सही है? विनीत वेरी गुड, जबल वेरी गुड. अब लिखें जिनका आंसर सही है और कौन सा मेथड यूज किया, जिनका आंसर सही है और उन्होंने कौन सा मेथड यूज किया. वेरी गुड अथर्वा, यानी वेरी गुड. ओके आई गेस 50-50% में दोनों लोग हैं, चलेगा. जो भी आपको पसंद आए वो आपको यूज करने हैं, राइट. सो नाउ अब ये बहुत सारे क्वेश्चन के लिए आपके पास एक नया कहानी खुल के आ जाएगा. सो नाउ आई एम गिविंग यू यू क्वेश्चन ऑन दिस, राइट. जल्दी से लिख लेंगे आप सब. फर्स्ट x माइनस वन का मॉड x माइनस थ्री का मॉड इज इक्वल टू 2, 4, 7. ये तीन क्वेश्चन है, एक बार 2 है, एक बार 4 है, एक बार 7 है. सेकंड x माइनस वन का मॉड x माइनस सिक्स का मॉड प्लस x माइनस एट का मॉड इज इक्वल टू 5, 8, 15. थर्ड x माइनस वन का मॉड माइनस टू ऑफ x माइनस थ्री का मॉड इज इक्वल टू 6, 9. फोर्थ x माइनस वन का मॉड प्लस x माइनस फाइव का मॉड इज इक्वल टू 4, 8, 2. x माइनस वन का मॉड x माइनस सिक्स का मॉड ट्वाइस ऑफ x माइनस सेवन का मॉड इज इक्वल टू 15, 10, 9. बस इतनी काफी है, इसमें काफी प्रैक्टिस हो जाएगी एंड यू गेट टू नो एवरीथिंग. यस वर डन, वेरी गुड. टेना वेरी गुड, आयुष वेरी गुड, वैष्णवी. दोनों मेथड को रखें, दोनों को यूज करेंगे ना जहाँ जिसकी जरूरत. अब आगे जाके मैं ये भी बताऊंगा किस समय आपको कौन सी यूज होने चाहिए.